मेरा इमल्सन रॉड ख़राब हो गया है तो मैं इसको सही करने वाला हूँ। इसका तार जो है यहाँ से एक तार जल गया है तो दोनों तार निकाल दिया हूँ। फिर इसको कैंची की मदद से इसका अंदर वाले ग्लू को जो है निकाल देना है। मैं पहले से ही निकाल चुका हूँ इसको, वीडियो बाद में बनाया थोड़ा सा। इसको कैंची के नोक के मदद से आप ऐसे निकाल सकते हैं आराम आराम से। टाइम लगेगा इसमें। फिर इसके नीचे जो है आपको ये पैकिंग जो है इसको काट के थोड़ा अलग कर देना है तो ये आराम से निकल जाएगा। पैकिंग नीचे कर दिया। अब इसको मैं आराम आराम से ऐसे करके निकालेंगे तो निकल जाएगा। ये देखिए। अब इसका नट खोलने के लिए और थोड़ा हमें कटिंग करना पड़ेगा इसको। बाकी जो बच गया इसको नट खोलेंगे छुरी और पिलास से मार मार के इसको तोड़ दूंगा। इसको चाहे तो आप जो है साव ब्लेड से भी काट सकते हैं। बहुत आराम से ये कट जा रहा है इससे भी। अच्छे से पूरा थ्रेड के अगल बगल पूरा साफ कर ले। फिर इसको पिलास की सहायता से खोल ले आराम से। मेरा दोनों नट खुल गया है बहुत ही आराम से। ये देखिए। अब मैं तार को जो है इसको छीलूँगा थोड़ा।
पहले बाहर वाला सील्ड को निकाल के फिर अंदर वाला भी थोड़ा कटिंग करके छील के जोड़ देंगे आराम से। रबर का पैकिंग सही से नहीं बैठ रहा है तो इस पर थोड़ा सा ग्रीस लगा दूंगा। ग्रीस लगाने के बाद ये आराम से बैठ गया, अब बाहर आ गया, पानी अंदर नहीं जा पाएगा।